आज तो बारिश में मजा ही आ गया, ऐसा लग रहा था गार्डन गार्डन हो रहा। सुबह सुबह एक छिपा दाल चावल धसाने के बाद पटेल जी के यहाँ से 2 लिट्टी चुरा कर खा गए। थोड़ी ही देर में जोरदार बारिश शुरू हो गई और कैमरा खोलते के साथ ही कुछ ऐसा नजारा देखने को मिला। हम दोनों मिल के दुकान में ही शरारत चालू कर देते हैं। उसके बाद देखिए हमारी दीदी ई वाला कंफा पहना दी, देखिए मैं कैसी लग रही हूँ। मेरी छोटी बहन साथ में नहीं आई है तो हम उसके लिए चुगला वाला जूरा खरीद लिए और मेरी दीदी का चालाकी देखिए, ट्रायल के नाम पर पूरे हाथ में नेल पॉलिश लगा ली। ये कोनो नया बात नहीं है, ये वाला गुण सब लड़की में पाया जाता है भाई। जहाँ भी देखो लड़की का फोटो लगाया हुआ है, साबुन शैम्पू क्रीम तेल सब में। हमको इंसाफ चाहिए, हम लोग हार्पिक से नहाते हैं कि लड्डू पे सवार होकर के बारिश का मजा लेते हुए हम लोग निकल गए घर की ओर। थोड़ी ही देर में एटीएम पहुंच करके देखिए हम एटीएम का यूज कैसे करते हैं। ये देखिए 4 लक्षण तो ऐसा बना लिए हैं कि अगुआ को छोड़िए, अगुआ के नाना तक नहीं सोचेगा कि इसका ब्याह शादी भी करवाना है। खैर वो सब छोड़िए, हम बारिश का मजा लेते हुए पहुंच गए बाप के जिरात पर। यहाँ पहुंच करके 5 गो पृथ्वी के बोझ के साथ में हम खाना खा लिए। ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर